हेलो दोस्तों, जो आपने अभी तक हमारे चैनल गैजेट गुरु टेक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कर दीजिए बेल आइकन को ताकि आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। हेलो दोस्तों, आप में से किसी लोगों ने मुझे कहा था, बहुत लोगों ने मुझे मेल करके कहा था कि हमें एक ऐसा बजट प्रिंटर बताओ जो कि बजट में भी हो और अच्छा प्रिंटिंग भी करता हो और कलरफुल स्कैन कॉपी ऐसा कोई अच्छा प्रिंटर दिखाओ। इसलिए मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ HP DeskJet 2131। देखिए यहाँ पे प्रिंट है, स्कैन है, कॉपी है। यहाँ पे कुछ लिखा गया है 803 ब्लैक कार्ट्रिज एंड ब्लैक एंड व्हाइट कार्ट्रिज। अब मैं आपके लिए इसे अनबॉक्स कर रहा हूँ, आप ध्यान से देखिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करिए और ये वीडियो शेयर करिए। और आपको जो ये प्रिंटर खरीदना चाहते हैं तो मैंने ये फ्लिपकार्ट पे से मंगवाया है, मैंने लिंक अंदर डिस्क्रिप्शन में दी है, आप लिंक पे जाके भी इसे खरीद सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा यूजर मैनुअल दिखाया गया है कि कैसे कुछ करना है और ऐसे सारा कुछ देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ नोटिस है और ये है ड्राइवर DVD और ये ऐसे कुछ चाइनीज में लिखा गया है। यही के साथ है ये पावर केबल और है ये स्टैंडर्ड USB केबल और ये है ब्लैक कार्ट्रिज 803, ये कलर कार्ट्रिज। इसमें सभी ये निकला है, पूरा मैनुअल है इसका कैसे कुछ करना है। आगे इंग्लिश में है और पीछे कोई और लैंग्वेज वो मुझे नहीं आती, आपको आती हो तो आप पढ़ लेना। ये रहा दोस्तों हमारा प्रिंटर, देख सकते हैं आप।
आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है रजिस्टर, और ये सब आपकी कंपनी, आप यहाँ पे जाके इसको रजिस्टर कर सकते हैं। आपको ये यहाँ पे स्कैन, और ये रहा यहाँ पे बटन्स देखे तो ये है कैंसिल बटन, ये पॉज बटन, ये ब्लैक एंड वाइट प्रिंट करने के लिए बटन, और ये कलर प्रिंट, और यहाँ पे इंडिकेटर है कार्ट्रिज में कितनी इंक है, और ये रहा आपका पावर बटन। पैकिंग बहुत अच्छा दिया गया है। आप प्लीज़ कमेंट एंड शेयर और लाइक करना मत भूलना, और सब्सक्राइब तो करेगा ही, क्योंकि ये भाई का चैनल है और भाई को तो लाइक करेगा नहीं आप। देख सकते हैं आप, बहुत अच्छा फिनिशिंग टच और प्लास्टिक दिया गया है। देख सकते हैं आप, ये है स्कैन एंड कॉपी, और आपका ये पेपर रखने के लिए यहाँ पे पेपर रखना है। सील दिया गया है, इनसे नहीं खोलते हैं रहने देते, क्योंकि हमारे पास ये ट्रायल है। ये कार्ट्रिज इसके लिए हटा लेते हैं, ये रही अभी के लिए इसे बंद कर देते हैं। देख सकते हैं पीछे के लिए ये हमारा पावर केबल, और ये है USB स्टैंडर्ड USB केबल। इसे आप अपने पीसी में कनेक्ट करके प्रिंटिंग कर सकते हैं, लैपटॉप में भी कर सकते हैं। बहुत अच्छा बजट प्रिंटर मैंने दोस्तों आपके लिए लेके आया हूँ। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और लाइक करिए, और आपका कोई भी राय हो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट में भी लिख सकते हैं, मैं आपका कमेंट का ज़रूर जवाब दूंगा। और भी कोई आप सवाल इस प्रिंटर के बारे में या और कुछ बारे में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए और ज़रूर लाइक करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।